आज मैं आपको एशिया के सबसे खूबसूरत देश की एक अजीब प्रथा के बारे में बताने जाने वाला हूँ। इतने खूबसूरत देश की एक अजीब प्रथा को सुनकर आप दंग रहे बिना नहीं रह पाएंगे, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में अंत तक। शादी का जिक्र होते ही धूम धड़ाके के साथ मन में आती हैं बहुत सारी रस्में, जिसे लोग बहुत ही खुशी के साथ मनाते हैं। हर धर्म समुदाय और देश में शादी को लेकर अलग अलग रीति रिवाज होते हैं, लेकिन कई बार ऐसे रीति रिवाज भी देखने को मिल जाते हैं जो आपको अचरज में डाल देते हैं। क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसा देश है जहां पर शादी के बाद 3 दिनों तक दूल्हा दुल्हन शौचालय नहीं जा सकते, यानी टॉयलेट नहीं जा सकते। यहां पर शादी के 3 दिन बाद तक नवविवाहित जोड़े के शौचालय जाने पर पाबंदी रहती है। इसके बारे में जानकर आप भी कहेंगे कि यह कैसी रस्म है और कहाँ के लोग हैं जो इतनी अजीब रस्म को निभाते हैं। शादी के बाद यह अनोखी रस्म इंडोनेशिया के टीडोंग नामक समुदाय में निभाई जाती है। इस रस्म को लेकर कई मान्यता हैं जिसके चलते लोग इसे निभाते हैं, तो आइए जानते हैं कि क्यों निभाई जाती है यह अनोखी रस्म। बने रहिए। इंडोनेशिया की टीडोंग समुदाय में इस रस्म को निभाने के पीछे एक और कारण है कि नवविवाहित जोड़ों को बुरी नज़र से बचाना। इस बिरादरी के लोगों की मान्यताओं के अनुसार जहाँ पर मल त्याग किया जाता है यानी पॉटी की जाती है, वहाँ गंदगी होती है जिसके कारण वहाँ पर नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं। अगर दूल्हा दुल्हन शादी के तुरंत बाद शौचालय जाते हैं तो उन पर नकारात्मकता का प्रभाव हो सकता है, जिसके उनके दाम्पत्य जीवन में परेशानियाँ आ सकती हैं, रिश्ते में दरार पड़ सकती है और नवविवाहित जोड़ों की शादियाँ टूट सकती हैं। इस समुदाय के लोग मानते हैं अगर शादी के तुरंत बाद दूल्हा दुल्हन शौचालय का इस्तेमाल करते हैं तो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। ऐसे में दोनों में से किसी एक की जान पर खतरा हो सकता है, जिससे उनकी नई शादीशुदा जिंदगी नष्ट हो सकती है। शादी के 3 दिनों तक दूल्हा दुल्हन का कोई परेशानी न हो और वे रस्म को अच्छी से निभा सकें, इसके लिए उन्हें कम खाना पीना दिया जाता है और इस बात का ध्यान रखा जाता है कि वे शौचालय न जाएं। यहाँ पर यह रस्म बहुत ही कड़ाई के साथ निभाई जाती है। Hi guys, like the videos, subscribe the channel and press bell icon for more updates.